हाय गाइस, वंस अगेन वेलकम बैक टू माय चैनल। एज यू कैन सी कि मेरी हेयर जो है वो बहुत फ्रीजी एंड बहुत डैमेज है। ये बहुत ही ज़्यादा डल दिख रहे हैं और लिटरली मैं बहुत परेशान हूँ अपनी फ्रीजी हेयर से। सो हियर आई एम गोइंग टू शेयर वन मैजिकल प्रोडक्ट विथ यू, दैट इज़ लॉरियल प्रोफेशनल पेरिस। Yes, that Absolute Repair series. So this is series expert एंड ये शैम्पू क्लेम करता है कि ये इंस्टेंट रिकन्स्ट्रक्टिंग फॉर डैमेज्ड हेयर। सो दिस इज़ टोटली प्रोफेशनल फार्मूला एंड एज यू कैन सी इसकी जो प्राइस है ये 665 रुपीज़ है। और इसके साथ यस इसकी स्मेल बहुत ही ज़्यादा अच्छी है, बहुत अच्छी खुशबू है इसकी। एंड ये एक्चुअली फ्रीजी हेयर पे बहुत अच्छे से वर्क करता है। मैंने पर्सनली इसे यूज़ किया है एंड इसके बाद यूज़ करने के बाद मुझे लगा कि या मैंने कुछ यूज़ किया है। और इसके साथ मैंने यूज़ किया है ये एब्सोल्यूट रिपेयर मास्क। दिस इज़ ऑल्सो मास्क फॉर इंस्टेंट रिकन्स्ट्रक्टिंग फॉर डैमेज्ड हेयर। प्रोफेशनल फार्मूला है ये पूरी तरह। So this conditioner is beautifully and creamy and leaves my hair feeling so soft and manageable without weighing down. I love the light scent in leaves in my hair. Actually, it's very soft and floral. The shampoo and conditioner are a great duo and really helped improve the conditioning of my hair treatment and damaged hair.